વિપક્ષના નેતાએ જણાવ્યું છે કે ગંભીરા બ્રિજ દુર્ઘટના બાદ તંત્ર દ્વારા કરવામાં આવેલા બ્રિજ ઇન્સ્પેક્શનમાં ઇન્કમ ટેક્સ બ્રિજ નો રિપોર્ટ ગુડ કન્ડિશનમાં આપવામાં આવ્યો હતો તો ગુડ કન્ડિશન બ્રિજમાં નિર્માણના 6 મહિનામાં શા માટે એક્સપાન્શન જોઈન્ટ ખુલી ગયા બ્રિજ ઇન્સ્પેક્શન કઈ રીતે કરવામાં આવ્યું હતું રણજીત બિલ્ડકોન દ્વારા આ બ્રિજ બનાવવામાં આવ્યો છે પહેલા તેનું નિર્માણ રકમ 60 કરોડ અંદાજવામાં આવી હતી પરંતુ બાદમાં પાંચ પોઈન્ટ નેવ કરોડનો વધારો કરીને પાસઠ પોઈન્ટ એકાવન કરોડમાં બ્રિજ તૈયાર કરવામાં આવ્યો આમ બ્રિજ પાછળ મસ્ત મોટો ખર્ચ કરવા છતાં અને ઇન્સ્પેક્શન પાછળ ખર્ચ કરવા છતાં બ્રિજની ગુણવત્તા સામે સવાલ ઊભા થયા છે તો આ તરફ તંત્રનું કહેવું છે કે બ્રિજની ગુણવત્તા સારી જ છે માત્ર કેટલા ભાગમાં એક્સપાન્શન જોઈન્ટ ખુલી ગયું હતું જે રિપેર થઈ રહ્યું છે આવો સાંભળીએ કોણે શું કહ્યું कांग्रेस पार्टी लगातार ये कह रही है कि ब्रिज प्रोजेक्ट द्वारा अहमदाबाद शहर में जितने भी ब्रिज के सर्वे किए गए थे जितने भी ब्रिज का इंस्पेक्शन किया गया था वो इंस्पेक्शन गुमराह करने के लिए बनाया गया था पांच महीने पहले ही 2019 में निर्माण हुआ इनकम टैक्स ब्रिज का इंस्पेक्शन किया गया उस इंस्पेक्शन में ओवरऑल इन फेयर गुड कंडीशन इस ब्रिज की रिपोर्ट में बनाया गया लेकिन उसी के बाद कल ही ब्रिज का एक्सपानशन ज्वाइंट निकल जाते हैं सबसे बड़ा सवाल तो कांग्रेस पार्टी यहाँ ये उठाती है कि 2019 में एक ब्रिज का निर्माण होता है और पांच छह वर्ष में ही उसके एक्सपांशन ज्वाइंट जब खुल जाते हो एक ब्रिज की आयु 100 वर्ष से अधिक की होती है लेकिन अहमदाबाद म्युनिसपल कॉरपोरेशन का ब्रिज प्रोजेक्ट कुछ अलग ही प्रकार के कार्य करता है करीबन 60 करोड़ की लागत से बनाने वाले ब्रिज का अंदाज 60 करोड़ रुपए बनाया गया था पाँच पॉइंट नब्बे करोड़ बढ़ोतरी कर पैंसठ पॉइंट इक्यावन करोड़ में इस ब्रिज को दिया गया यानी करीबन 6 करोड़ रुपए की बढ़ोतरी भी दी गई थी उसके बाद भी यदि 6 वर्ष में ही उसके एक्सपांसन ज्वाइंट निकल जाते हो तो यह ब्रिज प्रोजेक्ट की बहुत बड़ी बेदरकारी का उदाहरण है और सबसे बड़ी बात तो यह है कि जब इंस्पेक्शन किया जाता है तब उसी ब्रिज को ओवरऑल इन गुड कंडीशन बताया जाता है और उसी के बाद उसके एक्सपान एक्सपांशन ज्वाइंट निकल जाते हो तो सबसे बड़ी बात तो यहाँ ये यह उठती है कि ब्रिज प्रोजेक्ट द्वारा जितने भी ब्रिज के इंस्पेक्शन किए गए हैं उसके कांग्रेस पार्टी ने सुभाष ब्रिज के समय भी मांग की गई थी और अभी भी मांग करती है कि फिर से सभी ब्रिज का इंस्पेक्शन किया जाए क्योंकि ये कांग्रेस पार्टी का मानना है कि ब्रिज प्रोजेक्ट लगातार विवाद में रह रहा है कहीं बड़ी दुर्घटना ना घट जाए इसलिए जनता की सेफ्टी के लिए सभी ब्रिज का इंस्पेक्शन करना फिर से बहुत जरूरी है और जो भी व्यक्ति और जो भी कंपनी ने इंस्पेक्शन रिपोर्ट बनाए गए थे अभी भी उनको ब्लैकलिस्ट करने में भारतीय जनता पार्टी ने कोई कदम नहीं उठाए है सदन में भी कांग्रेस पार्टी ने कहा था कि इन दोनों जो कंपनी है जिन्होंने ब्रिज इंस्पेक्शन रिपोर्ट बनाए हैं उन्हें तात्कालिक ब्लैकलिस्ट किया जाए

આપણે વાત કરીએ કે ફિટિંગની કાર્યવાહી ચાલુ છે બાકી એનાથી કોઈ ગભરાવટ નું કોઈ કારણ છે નહીં તો અત્યાર માટે બસ આટલું જ તમે આ વિશે શું વિચારો છો કમેન્ટ કરીને જણાવો ધન્યવાદ